बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मलक सफदर सियालवी हेल्थ केयर से अर्ज़ कर रहा हूँ। आज मैं आपके लिए नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गला ख़राब, पेचस या कै वगैरह के लिए एक छोटा सा नुस्खा लाया हूँ। नुस्खा समात फरमा लें। लौंग 10 ग्राम, दालचीनी 10 ग्राम, चाय की पत्ती 20 ग्राम। ये चाय की पत्ती आपने खुश्क ही लेनी है। दोबारा समात फरमा लें। लौंग 10 ग्राम है, दालचीनी 10 ग्राम है और चाय की पत्ती 20 ग्राम है। आपने क्या अच्छी तरह सफ़ूफ बना लेना है और एक चावल इसकी खुराक है। एक चावल इसकी खुराक है। ये आपने सुबह दोपहर शाम पानी के साथ इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह ये आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप देख सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।